गुड मॉर्निंग। बाकी कहाँ हैं भाई स्टूडेंट्स? जुबैर, वकार, जी मैम, जी मैम, मैंने मैसेज तो किया है, पता नहीं। चलें लेट्स सी।
अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अपनी असाइनमेंट सबमिट कर दी टर्निंग पे? वालेकुम अस्सलाम मैम। यस मैम। यस मैम। किसी का कोई इशू? मैम मैं कल से लगा रहा हूँ, वही जो एनरोलमेंट की है ना मेरा इनवैलिड आ रहा है और मैंने पूछा था तो सब कह रहे हैं कि उनका लग रहा है। आप कुछ मिस्टेक कर रहे होंगे। आप मुझे पहले ये बताएं कि आपकी इतनी असेसमेंट्स मिसिंग हैं, आप पास कैसे होंगे? मेरे पास मैम मैंने मिड के अलावा आई गेस वो दो असेसमेंट्स थी आपकी, वो नहीं गई मेरे से। मेरी नहीं थी असेसमेंट्स, वो आपके असेसमेंट्स थी। मतलब आपने मैम जो दी थी मुझे करने जी मैम क्यों जी, और आप क्लासेस भी नहीं ले रहे मैम? वो लास्ट नहीं ले पाया असल में मैम, वो लास्ट काफी क्लासेस नहीं ले पाए आप मैम। मुझे तो वो मतलब चार वो गिनी जाएंगी ना, मतलब एक वीक की, तो वही मतलब वो नहीं लेता है। Today we are going to discuss modal verbs and if we have time then we will discuss the complaint letter as well. So let's start with the modal verb. Do you have any idea what are the modal verbs? Yes. आप लोग ये बताएं आपको मेरी आवाज सही से आ रही? Yes, ma'am. Can you hear me clearly? Yes, ma'am. Yes, ma'am. चलें ठीक है. Let's start with the modal verbs. I was asking, do you have any idea what are the modal verbs? MODAL, modal. So let's start with the modal verbs. These are called modal verbs. As you can see the list, can, could, or be able to, they are used almost in the same meaning, can, could, and be able to. Then may or might. Can is used usually for the present and future, and could is used to tell or talk about the past. May similarly is for the present and future, and might is usually used for the past, but we will see that could and might can also be used for the future as well. Shall or should, must or have to, will or would. So this is the list of the modal verbs. Modal verbs are the type of auxiliary verbs, and it is used to express ability, possibility, permission, or obligation. Obligation means when you are morally bound to do something. Jab ethically ya morally aapse kuch kaha jata hai kuch karne ke liye, then that is called obligation. So modal verbs are used to express ability to do something, ki kisi kaam karne ki aap mein ability hai, possibility hai, kis had tak possibility hai, when you are giving or seeking permission, or if you are under some obligation to do something, then these verbs, one of these verbs can be used. Modal phrases or semi-modals are used to express the same thing as modals.
but are a combination of auxiliary verbs and the preposition to. They are talking about able to or have to. These are called semi-modals. और उनका भी वही function होता है जो कि ये models का होता है. Actually models जो हैं वो ये हैं can, could, may, might, shall, should, must, or will or would. But we can use be able to or have to as modal verbs, or that's why they are called semi-modals. Let's discuss these models in detail. First, can, could, or be able to. Can, could, and be able to are used to express a variety of ideas in English. And what are those ideas? Let's see. Ability or lack of ability. If you are able to do something or if you are unable to do something, aap ye kaam kar sakte hain ya nahi kar sakte, then we use can and could or able to. For present and future, we usually use can or can't and the base form of the verb. Base form bolte hain, first form of the verb. Tom can write poetry very well. You can see we are using can and first form of the verb. We never use second form or third form of the verb with the modal verbs. Always remember that. Can write. What is the meaning of this sentence? Can anyone tell me? Tom can write poetry. इसका मतलब क्या है उर्दू में बताइए. Tom poetry लिख सकता बड़े अच्छे तरीके से. Tom poetry लिख सकता है इसका मतलब है उसमें ability है कि वो poetry लिख सकता है. You see, can is telling you the ability of Tom that he can write poetry. As simple as that. Simply, you can tell about the ability of somebody to do something with the help of can. Can से आप बता सकते हैं कि कोई काम करने की क्या ability है किसी में. For example, I can join the class at 8. That means I will be able to join the class at 8. I can help you with that next week. Lisa can't speak French. That means उसमें ये ability नहीं है कि वो French बोल सके. That's why we are using can't. Am, is, are, will be. आप इनमें से कुछ भी use करके plus able to plus base form means first form of the verb, then it becomes a semi-modal. And same is the case with not. We can add not as well. Mike is able to solve complicated math equations. अब आप is able to को replace कर सकते हैं can के साथ. Mike can solve complicated math equation equally simple and correct. And Mike is able to solve complicated math equations equally correct. Same is true for the rest of the sentences as well. आप in is able to की बजाय can भी लिख सकते हैं. ठीक है, आपको ये point समझ में आ गया is able to and can का. Students, I know it's a rainy day and you don't feel like studying English at this time, but you have to. ओके, लेट्स स्टार्ट विद द पास्ट टेंस. अभी हमने ये कैन और जो कैंट है इसका प्रेजेंट फ्यूचर जो है हमने इसका यूज देखा है. जैसे ये फ्यूचर का था आई कैन हेल्प यू विद दैट नेक्स्ट वीक. दैट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट द फ्यूचर. अब पास्ट में अगर किसी काम की एबिलिटी के बारे में बताना है तो क्या यूज करना है. लेट्स सी.
When I was a child, I could climb trees. When I was a child, as you can see, the person is talking about the past. कि पास्ट में जब मैं बच्चा था तो मैं ट्रीज क्लाइम कर सकता था. तो उस एबिलिटी को डिस्क्राइब करने के लिए वी आर यूजिंग कुड नॉट कैन. ऑलराइट, ऑलवेज रिमेंबर दैट व्हेन यू हैव टू टॉक अबाउट द एबिलिटी टू डू समथिंग फॉर द पास्ट एक्शंस देन यू यूज कुड नॉट कैन. And here again, was able to, similarly, we can use wasn't able to or was able to for the past actions. I wasn't able to visit her in the hospital. He hasn't been able to get in touch with the client yet. As you can see, ability to do something or ability not to do anything, we can describe with the help of able to. Note, can and could do not take an infinitive to verb and do not take the future auxiliary will. You see, जब हमने future के बारे में किसी ability को describe किया, अभी हमने examples भी देखी, we did not use will with can. Simply you use can or for the past, you simply use could, no, was, or anything like that. And we do not use to after can. I can to help you this afternoon. It is totally incorrect. I can help you. I will be able to help you. These are the correct expressions. Possibility or impossibility of something. We have seen the possibility of doing something with the help of can. अभी हमने examples देखी कि जब कोई काम sorry पहले हमने ability देखा है can का कि ability अगर कोई किसी चीज की है किसी person में कोई काम करने की सलाहियत है then we use can. Now possibility can be used to tell about the possibility कि किसी चीज की possibility क्या है कितना possible है कोई काम होना करना. और इम्पॉसिबल अगर है देन वी यूज अगेन कैन और कैंट. यू कैन कैच दैट ट्रेन एट 10:43. द पर्सन इज टॉकिंग अबाउट द पॉसिबिलिटी ऑफ कैचिंग द ट्रेन एट 10:43. ही कांट सी यू राइट नाउ, ही इज इन सर्जरी. अगेन द पॉसिबिलिटी, द इम्पॉसिबिलिटी that it is impossible that he can see you right now because he is in surgery. And I could fly via Amsterdam if I leave the day before. Again, the possibility of flying via Amsterdam, and this possibility has been described with the help of could. Now we will see the use of can for asking permission. Agar aapne kisi se kisi cheez ki ya kaam ki permission leni hai, again you can use can, and you can give the permission with the word of can as well. Can you lend me $10? You are asking permission. Aap kisi उनसे किसी से पैसे मांग रहे हैं या कोई चीज मांगनी है, अगेन यू कैन यूज कैन. यू कैन बोरो माय कार इफ यू आर गिविंग परमिशन टू समबडी, अगेन यू कैन यूज कैन. अब ये थर्ड यूज हो गया कैन का. फर्स्ट यूज था एबिलिटी, सेकंड यूज था पॉसिबिलिटी, थर्ड यूज इज टू गिव परमिशन और टू आस्क परमिशन. अभी हमने बात की है कि कैन इज यूज फॉर द प्रेजेंट एंड फ्यूचर एक्शंस एंड कुड फॉर द पास्ट. ऐसा ही है ना, मैंने यही कहा है ना. डू यू ऑल एग्री? यस मैम, यस मैम, यस. बट एट द सेम टाइम आई टोल्ड यू दैट
could can also be used for the present and future as well in some conditions. कुछ conditions ऐसे होते हैं कि हम could को use कर सकते हैं present और future के लिए भी. अब वो conditions क्या हैं? वो conditions ये हैं, when you want to sound very polite, जब आपने किसी से request करनी है और आप वो होता है ना कभी हम over polite या over formal होने की कोशिश करते हैं, then you can use could instead of can. Could I have your number? Could I talk to your supervisor, please? You see, when you are sounding very polite, you are requesting somebody, then you can use could. Or to make suggestions, you could take the tour of the castle tomorrow. जब आप किसी को कोई चीज suggest कर रहे हैं, again you can use could for the future as well. So this is the exercise. Chalein, let's solve this exercise. Number one, who is going to solve it? Please, hurry up. Students, I'm asking you to solve this exercise. First one. First one, ma'am, could. Number one, could Tony run long distances? Because, so why? Why are we using could? Can anyone tell me the reason? Because, ma'am, is a past ki baat ho rahi. Yes, because he is talking about the past of Tony. Second one. You see, polite is written in the parenthesis. That means you have to be very polite. Okay, could you please call a tow truck? Yes, right. Number three, the students dashed to buy their textbook today. Yes. This is tricky. Number three, you have to think. You have to read all two sentences. Then you can fill this blank. Nobody knows. Then? Yes. अब ये देखो टू है इसके आगे आया हुआ टू के साथ तो हम कोई भी मॉडल वर्ब जी मैम एबल टू यस एग्जैक्टली बिकॉज वी कैन नॉट यूज कैन कुड और एनी अदर मॉडल वर्ब इन फ्रंट ऑफ टू बिफोर टू वी कैन नॉट राइट दोज मॉडल वर्ब्स सो एबल टू द स्टूडेंट्स आर नॉट एबल टू बाय देयर टेक्स्ट बुक्स टुडे. This is the right expression here in this blank. Dash, you teach me how to fix my computer? Yes. Ma'am, can you teach me? Can you teach me? Can you? Yeah, could be used also there when you are requesting somebody. Number five. Could you able to reach the customer? All right. Any other idea? Can be aa sakta. Kaise? Can you? Then is blank mein aap kya use karenge? Even. मैम आई थिंक कोड आएगा क्योंकि इसमें हम जरा पोलाइट बात कर रहे हैं तो मैम कोड ही बनेगा क्योंकि हम कोड यू देन व्हाट्स इन इन दिस प्लैंक मैम एबल टू रीच था कोड यू बी एबल टू रीच नो कोड और एबल टू जो है वो एक साथ यूज नहीं हो सकते
मैम विल बी एबल टू यस विल यू बी एबल टू रीच द कस्टमर इफ यू कॉल हिम एट 4 दिस इज द राइट आंसर यू सी ऑल दीज आंसर्स May or might. Let's see when to use may and when to use might. अब आपने अक्सर may का use तो we usually have some idea how to use may. It is a very common in use. It is to give permission formally when you are given some permission, then you use may. And if you are formally prohibited from doing something, then we use may not. ठीक है एकेडमिक सर्कमस्टांसिस में या फॉर्मल प्रोफेशनल सर्कमस्टांसिस में मे इज यूजुअली यूज्ड एंड सिमिलरली माइट इज आल्सो यूज्ड बट यू कैन से माइट इज आल्सो यूज्ड फॉर द पास्ट एक्सप्रेशंस फॉर परमिशंस और समथिंग लाइक दैट सो लेट्स सी हाउ टू यूज देम करेक्टली यू मे स्टार्ट योर एग्जाम नाउ That means you are given permission that you can start your exam now. You may not wear sandals to work. Then for the polite requests, first use of may was to give permission and to seek permission. It is very formal. जब कोई आपसे higher authority में हो तो और formal setting ho, then they would use may or might. Polite request. We can use may for the polite request. May I help you? Jaise humne polite request mein could dekha tha, similarly, you can use may for the polite request. May I help you? Then may can be used for the possibility or not if something is not possible then you can use may as well we may go out for dinner tonight do you want to join us so may is less possible ab jaise koi cheez probable hai ya aap soch rahe hain kisi cheez ke bare mein lekin you are not 100% sure then you use may ho sakta hai hum jaye Our company might get the order if the client agrees to the price. Again, it is telling you possibility of something. May not or might not plus base form. Adam and Sue may not buy that house. So again, you are not very sure. That's why you are using may or might. To make a suggestion when there is no better alternative, you may as well come inside. John will be home soon. We might as well take Friday off. There is no work to be done anyway. You see, you can make the suggestion. You can suggest to somebody by use anything by using may or might. अभी तक हमने मे और माइट का जो यूजेज है वो देखा है कि वो दोनों तरह से उनको यूज किया जा सकता है मे भी यूज हो सकता है माइट भी यूज हो सकता है एंड फॉर द पोलाइट सजेशन बहुत ही पोलाइट आप साउंड करना चाहते हैं कुछ सजेस्ट करने के लिए चीज तो यू यूज यूजुअली माइट माइट इज मोर फॉर्मल यू कैन से मोर पोलाइट वर्ड देन मे और कैन और कुड अब इनमें जो है वो डिग्रीज है कैन जो और कुड जो है वो लेस पोलाइट है अगर आप किसी से कोई क्योंकि हमने देखा है परमिशंस कैन और कुड से भी दी जा सकती है रिक्वेस्ट कैन और कुड से भी आप कर सकते हैं ये पॉसिबिलिटी भी शो कर सकते हैं और मे से भी हम वही चीजें कह रहे हैं कि पॉसिबिलिटी और परमिशंस But the thing is, there are degrees. Can or could जो है वो less polite है, less formal है. May or might जो है, that is more polite and more formal way of speaking.
let's solve this exercise quickly. Yes. Number one. Please give it a go quickly. They dash finished the project on time. The main engineer is ill. Might. Number two, you dash want to stop by the museum gift shop. May, I think, ma'am. You may. Right, or may or might, dono hi possible ho sakte hain yahan pe. Abhi humne dekha hai ki may or might jo hai, alternative of, alternatively you can use. Number three. May I, ma'am? May I have your autograph? Number four. Ma'am, might. He might. Might. Right. Number five. Giving permission. You may park your car here. May not. Not giving permission, actually. You have to read all those two sentences to understand the idea which word you have to use here. एग्जाम में भी आपने ध्यान रखना है कि अगर आपको टू और थ्री सेंटेंसेस दिए जाते हैं और एक ब्लैंक दी जाती है, यू हैव टू रीड द होल कॉन्टेक्स्ट फर्स्ट. पहले आपने पूरे सेंटेंसेस को पढ़ना है और फिर कॉन्टेक्स्ट को समझना है. शैल, शुड और ऑट टू, दीज वर्ड्स आर यूज्ड टू ऑफर असिस्टेंस or polite suggestions when you are quite sure of a positive answer. जब आपको कोई आप suggestion दे रहे हैं और आपको ये पता है कि अगला जो है वो positively reply करेगा, then you use shall usually. For example, shall we go for a walk? अगर आपको लग रहा है कि जो next person है जिससे आप बात कर रहे हैं they will give you a positive answer, then you use shall. Shall is only used with I or we. It is used instead of will only in formal English. University se kuch aapko emails aati hongi jisme kuch instructions ho ya aapko koi sakhti se koi cheez wo directions dena cha rahe ho, usme shall use hota hai. You shall not do this or that. Ab The thing is के अभी तक तो आप ये पढ़ते आए हैं कि I और we के साथ shall use होता है, ठीक है? लेकिन in the formal situations or in the professional circumstances, shall can be used. And if it is a very formal way of using usage of shall, shall हम किसी भी subject के साथ use कर सकते हैं formally. और यूजुअली ये उन सिचुएशंस में होता है जब कोई डायरेक्शंस देनी हो या किसी काम के लिए प्रोहिबिट करना हो या कोई कंपल्शन शो करनी हो. ओके, टू ऑफर ऑफ असिस्टेंस और पोलाइट सजेशंस व्हेन यू आर नॉट श्योर ऑफ अ पॉजिटिव रिस्पांस, देन यू यूज शुड नॉट शेयर. ठीक है, अभी हमने देखा कि पॉजिटिव रिस्पांस के बारे में श्योर होंगे तो आप शैल यूज करेंगे. अगर आप पॉजिटिव रिस्पांस, क्योंकि स्पीकर को पता होता है ना कि क्या रिस्पांस हो सकता है अगले पर्सन का, तो अकॉर्डिंगली यू हैव टू यूज शैल और शुड. शुड आई कॉल अ डॉक्टर, क्या हमें मुझे डॉक्टर को कॉल करनी चाहिए. अब शुड जो है यूजली जैसे उर्दू में चाहिए का वर्ड यूज करते हैं, मुझे ऐसा करना चाहिए, तो उसके लिए इंग्लिश का वर्ड जो है शुड है. शुड कैन ऑल्सो बी यूज फॉर अ प्रेडिक्शन और एक्सपेक्टेशन दैट विल दैट समथिंग विल हैपन सून. फॉर एग्जाम्पल, द प्रपोजल शुड बी फिनिश्ड ऑन टाइम. ये एक्सपेक्टेशन है कि ऐसा होना चाहिए कि ये प्रपोजल जो है टाइम पे फिनिश हो जाना चाहिए. वी आर यूजिंग शुड. आई शुडंट बी लेट. सिमिलरली
यू आर टेलिंग द एक्सपेक्टेशन कि मुझे लेट नहीं होना चाहिए वरना मैं द ट्रेन यूजुअली अराइव्स ऑन टाइम क्योंकि ट्रेन जो है वो टाइम पे आ जाती है. शुड और ought to कैन बी यूज टू गिव एडवाइस. जब कोई किसी को कोई नसीहत कर रहा है या एडवाइस दे रहा है किसी किस्म की देन वी यूज शुड. यू शुड चेक दैट डॉक्यूमेंट बिफोर यू सेंड इट आउट. और ought to जो है वो भी should की तरह ही एडवाइस के लिए यूज हो सकता है. यू ought to हैव योर कार serviced बिफोर द विंटर. And shouldn't, similarly as we have used should, shouldn't is to give a negative advice. So this is the exercise. I just skip this exercise now because it's quite simple. Let's see the use of must, have to, need to, don't have to, needn't. Before we start, let me tell you कि जो must है ये highest degree है of necessity of or requirement. जब आप किसी को सख्ती से कोई चीज कहना चाह रहे हैं या जरूर कोई काम होने की बात कर रहे हैं then we use must or have to. दोनों जो है एक ही meaning में use होते हैं must भी और have to भी. लेकिन मस्ट जो है वो स्ट्रॉन्गर वर्ड है जगह. व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट नेसेसिटी, नेसेसिटी मतलब जरूरत और रिक्वायरमेंट देन यू यूज फॉर प्रेजेंट एंड फ्यूचर मस्ट और हैज टू और हैव टू और नीड टू. यू मस्ट हैव अ पासपोर्ट टू क्रॉस द बॉर्डर. जैसे कि हमें पता है कि व्हेन यू हैव टू क्रॉस द बॉर्डर यू हैव टू ट्राई अब्रॉड then you must have a passport ki uske bagair guzara koi nahi sakta bhi kaam. That's why we are using must. ab yahan pe should hum use nahi kar sakte kyunki should jo hai wo bata koi aisi words abhi humne jaise dekha hai ki should jo hai wo advice ke liye hai usually aur must jo hai that is a more stronger necessity of something. Elizabeth has to apply for her visa by March 10th. अब has to का must से replace कर सकते हैं क्योंकि इनके means almost same है. I need to drop by his room to pick up a book. Need to जो है वो भी must और has to के साथ के replacement हो सकता है लेकिन it is a less strong word than these two. For the past, we use had to instead of has or needed to. We usually don't use must for the past. So some explanation is given. Have to and need to are often used in the same context, but many times need to is used to express something that is less urgent. You see, had to is more strong in intensity and need to is less. When you are almost 100% sure of something, certain of something, then you use must. Thomas has lived in Paris for years. His French must be very good. कि वो इतने साल पेरिस में रहा है तो उसकी फ्रेंच बहुत अच्छी होगी. Then you are using must. To persuade somebody. Persuade means किसी को convince करना. अगर आपने किसी को convince करना है तो उसके लिए भी आप must का word use कर सकते हैं. You must try this wine. You have to visit us, etc. And to prohibit or forbid somebody, prohibit means किसी चीज से मना करना. अगर आपने किसी चीज से रोकना है कोई words ऐसे use करने हैं then you can use must not. You must not drive. You mustn't be late, etc. And lack of necessity, अगर किसी चीज की जरूरत नहीं है then you use don't have to, doesn't have to, didn't have to,
You don't have to park the car. Tim doesn't have to go to the school today. It's holiday. I hope you are understanding all these. आपको सब समझ में आ रही है कि सर से गुजर रहा है सब कुछ स्टूडेंट्स नाश्ते कर रहे हैं आप लोग yes, मेरी बात समझ आ रही है नो मैम समझ आ रही है जी मैम आ रही है इस टाइम कहां पे नाश्ता अच्छा तलहा चलो जरा ये फर्स्ट वाला सॉल्व करो तुम्हें समझ आ रही है ना चलो शाबाश जी मैम आप हीरा डजंट हैव टू ड्राइव द एयरपोर्ट First, you read the whole sentence. Okay. Or, I mean, the नीचे वाला जो है filling the blank ये वाला है ना तो ये मुझे ना screen ही सही से हो रही ये सबसे अच्छा बहाना होता है नहीं नहीं मैं सही बोल रहा हूँ मैं screenshot दिखा देता हूँ एक मिनट मैं आपको ना इधर अभी send नहीं आपको मुझे screenshot बताने की ज़रूरत नहीं है लेकिन आपने फिर read कैसे किया अगर आपको screen नजर नहीं आ रही जी मैम मैं ये बता सारा ब्लर है मतलब ब्लैक से बॉक्सेस बने हुए हैं सिर्फ बीच में वो एक ही लाइन नजर आ रही है मैं पढ़ रहा हूँ तो बेटा कोई अच्छा इंटरनेट लगा लो कब तक हम सायों का चलाओगे अपना ले लो मैम 4G चलाता हूँ वाईफाई नहीं था घर में यूज करते हम क्योंकि गांव के हैं वैसे तो इसलिए तो आप गाँव में रहते हैं कौन से गाँव में रहते हो जी ननकाना साहब के साथ ना शहर शहर के साथ एक गाँव अजीब सा नाम ननकाना साहब के साथ एक शहर शहर के साथ एक गांव है क्या बोल रहे हो चलो ननकाना साहब शहर है उसके साथ गांव है बुड्ढा उसका नाम है तो क्या नाम है उसका बुड्ढा बुड्ढा जी मैम खाली बुड्ढा जी मैम बुड्ढा तलहा नहीं तो बुड्ढा वो गांव का नाम है तो एक्चुअली वहां से जैसे बिलोंग विद द फैमिली के साथ तो वहां आया हुआ था इसीलिए वो थोड़ा मसला इंटरनेट का थोड़ा बहुत नहीं हमको काफी मसला लग रहा है कि आवाज तो माशाल्लाह बहुत क्लियर आ रही है आपकी लेकिन आपको नजर कुछ नहीं आ रहा वो बस बॉक्सेस बन गए ब्लैक आई डोंट नो बस लाइंस नजर आ रही है यू मस्ट नॉट इस पे होगा आई गेस अब्दुल्ला जावेद आप बताएं यू मस्ट नॉट टेल मतलब क्या आपने लाजमी नहीं बताना है क्योंकि सरप्राइज आएगा राइट एग्जैक्टली यू मस्ट नॉट टेल एना अबाउट द पार्टी के सख्ती से आप किसी को मना कर रहे हैं कि आपने नहीं बताना जी सेकंड वन टीना डैश रजिस्टर फॉर क्लासेस ऑन मंडे यस Yes, fill this blank. Anyone? अच्छा मैं आपको एक दिख असदुर रहमान आप बताएं असद can you hear me? अक्सा जो क्लास ज्वाइन करके इधर उधर नाश्ते करने चले जाते हैं ना this is not fair. आप अपना ही नुकसान करें मुझे तो मैम मुझे तो बता दूं मस्ट नॉट और हैज टू लग रहा हैज टू होगा मैम हैज टू मस्ट नॉट कैसे यूज हो गया भाई हैज टू टू आने मैम क्योंकि वो बता रही है ना उसको जगह नहीं मिलेगी फिर यू डैश सेंड दैट फैक्ट्स आई हैव ऑलरेडी सेंट इट यस डोंट हैव टू मैम नीड टू भी हो सकता है नीड टू गेट स्पेशल ट्रेनिंग मस्ट जो है वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग नीड टू यस नीड टू इज एंड लास्ट वन Jeremy doesn't have to get up early tomorrow. His class was cancelled. Doesn't have to. Yeah, no. Doesn't have to or need not to. Need not. To. Don't need to be say. Yes. Don't need. उतना ही उठना पड़ेगा या ना उठे. Right. Don't need. Then again, models of will and would.
अब विल और वुड जो है वो भी ऑलमोस्ट सेम होते हैं, लेकिन अगेन पोलाइटनेस का मसला है गोरों को बहुत ज्यादा, तो विल जो है इट इज लेस पोलाइट एंड वुड और वुड नॉट का शॉर्ट फॉर्म वोंट होता है, वुड नॉट की शॉर्ट फॉर्म है ये, and it is more polite, would is more polite way to saying the things and will is less polite and it also shows the possibility. John will pick you up at 7. Babe won't be happy with the results of the exam. You see, you are talking about the possibility of something in future with the help of will and would. And for the polite requests and statements, we can use will. Will you please take the trash out? Would you mind if I sat here? You see, would you mind jo hai, it is a more formal and a very, very polite way to ask for permissions. I'd जो है वो would की short form है, I और would की. I'd like to sign up for your workshop. These are few examples of use of will and would. Habitual past action. जब कोई action आप past में कर रहे थे और वो अपनी routine थी या वो आपकी habit थी, then we can use would. When I was a child, I would spend hours. अब ये जैसे हम usually habitual actions को used to से भी हम express करते हैं. I used to spend hours. अब used to को replace हम would से भी कर सकते हैं. I would spend hours playing with my twin set. Peter wouldn't eat broccoli when he was a kid. Again, जब कोई एक kid था Peter, तो वो broccoli usually नहीं खाया जा करता था, या उसकी habit थी वो नहीं खाता था. Then we are using wouldn't. Exercises of will and would. I think this is the last one. Yes, this is the last one. Just go through it. First one. Quickly, it's very easy. Mam, what will come? I would like to order onion soup, right? Second one. Mam, will. Will be pleased, right? Number three. Mam, would it be? Would it be? Number four. Ma'am, he will call his mother. अब ये देखो, when Iger lived in Russia, he dash call his mother as often. ये habitual action है कि जब वो Russia में रहता था तो वो habitually अपनी mother को call करता था, तो would be there. Would. I can assure you, sir, the order dash order will be. Will be. Would be. Would. You see, I can assure you, sir, इस sentence आपको पता चल रहा है कि the person wants to sound very, very polite. All right. Thank you very much for listening. So here we come to the end of this modal verbs discussion. I hope you could understand these modal verbs. This topic is also included in your final exam syllabus. Now I'm giving you break of 10 minutes, 10 to 15 minutes of break lene, and we will come back at 9:05. No, but skip 5 minutes, please be there. And I am going to discuss complaint letter writing. It's another kind of letter writing that we are going to discuss today. So see you after 15 minutes. And if you have any question or if you have any issue, then you can discuss in the later half.
वेलकम बैक अगेन. अभी जो हमने मॉडल वर्ब्स का डिस्कशन की है, आप लोगों को समझ आ गई सर? एवरीथिंग इज क्लियर आई होप. आई विल शेयर द लिंक ऑफ दैट पर्टिकुलर पेज ऑन LMS. और अभी जो है हम एक और बिजनेस लेटर या प्रोफेशनल लेटर राइटिंग जो है देखने लगे हैं, दैट इज कंप्लेंट लेटर राइटिंग. पंद्रह मिनट जल्दी खत्म हो गए भाई. या फैसल क्या कह रहे हैं आप? मैम 15 मिनट बहुत जल्दी खत्म हो गए. हाँ जी, लेजर टाइम जल्दी खत्म हो जाता है और लेक्चर टाइम कभी खत्म नहीं होता. ऐसे लगता है 15 मिनट में भी घंटों हो चुके. इतना भी कम नहीं था. मैंने चाय बना ली उसके बीच में और एक टोस्ट भी खा लिया मैंने, तो 15 मिनट इतने भी कम नहीं थे. मैम मैं तो भी नाश्ते को हाथ ही लगाया, वो खत्म हो गया. खुद बनाया नाश्ता कि किसी ने बना कर दिया? मैम खुद का मैम बनाना है, मामा ने बना के रखा हो. अम्मा को कहना था कंप्यूटर के सामने ही दे दे, वही खा लेते हैं. अब जाहिर सी बात मैम ठंडा हो जाएगा, फिर मामा को फिर करना पड़ेगा, खाली ही पड़ेगी. हाँ कोई बात नहीं, शी कैन डू इट हैप्पीली. अब जब उनको पता होगा कि बेटा पढ़ाई के लिए खाना जो उसने थोड़ा मिस किया है, तो वो खुश होंगी, ट्रस्ट मी. मैम नहीं, मैम खुश नहीं पता नहीं, लेकिन गालियां जरूर पड़ेंगी, इतना पता है. तो वो आपको अपनी सुस्ती की वजह से पड़ेंगी ना, उस पर टीचर का तो कोई कसूर नहीं है. अच्छा, लेट्स स्टार्ट विद दिस कंप्लेंट लेटर. कंप्लेंट लेटर वो होता है जैसे आपको कोई चीज, आपने कुछ परचेज की है कहीं से या ऑनलाइन मंगाई है, वो खराब आ गई है. तो एज अ कस्टमर तो हम कंप्लेंट लेटर्स यूजुअली इतनी डिटेल में नहीं लिखते, लेकिन ये चीजें आपको इसमें भी हेल्प कर सकती हैं कि अगर आपको समहाउ कंप्लेंट करनी है किसी चीज की या किसी पर्सन की भी हो सकती है उसमें, तो उसको आपने क्या क्या चीजें माइंड में रखनी है और किस तरह से उसको लिखना है. और प्रोफेशनली इफ यू आर रनिंग सम बिजनेस, देन इफ यू गेट सम फॉल्टी थिंग्स, देन हाउ टू राइट अ डिटेल्ड कंप्लेंट लेटर, यू कैन हैव सम आइडिया फ्रॉम दिस लेटर दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे. Complaint letters are written to voice your opinion about something or to let a business know about an unsatisfactory situation when you are not satisfied by the product, by the thing that you have purchased. Jo aapne cheez khareedi hai, aap usse khush nahi hai, then you write a complaint letter. Remember, most errors are unintentional and most businesses want their customers to be satisfied. Usually, जो अच्छे business companies हैं, they don't want to make their customers angry or dissatisfied. So, most errors are unintentional. हो सकता है अगर गलती से कोई उनसे mistake हो गई हो, unintentionally हो गई हो, then you should keep these things in mind when you're writing the complaint letter. Consider the following tips. Write your complaint letter to a specific person at the organization, such as the manager, owner, or CEO. Write the letter with a positive tone without emotional language or obscenities. अब ये नहीं कि आप कंप्लेंट लेटर में धमकियां लगाना शुरू कर दें, थ्रेट करना शुरू कर दें कि मैं ये कर दूंगा, ये वो कर दूंगा, और कोई इमोशनल लैंग्वेज आपने, इम्पल्सिव लैंग्वेज यूज नहीं करनी, स्ट्रॉन्ग वर्ड्स ना हो उसमें. यू शुड बी वेरी पॉजिटिव इन योर टोन कि आप ये सपोज कर रहे हैं या अगले को ये फील करा रहे हैं कि आपसे गलती से बाई अनइंटेंशनली दिस मिस्टेक और दिस एरर was taken place or happened
इन आवर सिचुएशन, तो आप उसको एक पॉजिटिव वे में लेकर जाएं, ये नहीं कि आप शुरू में ही उनको काइंड ऑफ फाउल लैंग्वेज यूज करना शुरू कर. कीप द लेटर शॉर्ट, ऑनेस्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड. इधर उधर की बातें नहीं करनी ज्यादा, और विदाउट ओमिटिंग एनी रेलेवेंट डिटेल. अभी जो प्रोडक्ट की जो डिटेल्स हैं या उसका कोई ऑर्डर नंबर है या कोई मॉडल नंबर है या एग्जैक्टली क्या फॉल्ट है इसमें, यू हैव टू टॉक अबाउट दैट. सेंड कॉपीज ऑफ एनी अकम्पनिंग डॉक्यूमेंटेशन. अगर आपके पास कोई रिसीट है या कोई प्रूफ है किसी किस्म का, यू कैन अटैच दोज कॉपीज. Do not threaten or make generalizations about the organization. अब ये नहीं आपने threat करने लग जाएं कि मैं आपको sue कर दूंगा, और मैं ये कोई इस किस्म की generalizations भी नहीं करनी कि अच्छा ये आपसे हो गया, ये गलती आपने कर दी है तो आपकी कंपनी हमेशा ही ऐसे करती है सबके साथ ही, मतलब इस तरह की generalizations नहीं करनी. If other people you know were also affected by the problem, get multiple signatures on the complaint letter. अगर कुछ ऐसे लोगों को आप जानते हैं जिनको कुछ ऐसे ही complaint similar kind की हैं, तो you can get their signatures as well. Suggest a solution for the problem without destroying the relationship. अब business lines में जो है the connections, the context, the relationships are very, very important. So you should not try to break those relations. Be positive in your tone. Include your contact information, including your name, address, phone number, and email address. Obviously, how will they contact you? You have to include your personal information. Right, let's go to the next page now. The actual letter. Oh, what has happened? So this is the complaint letter format, the structure, if you can see. हमने जो cover letter किया था, इसका structure almost same है cover letter से. जैसे हमने cover letter पे top पे अपनी information लिखी थी, अपना name, अपना address, जो कुछ आप डिटेल्स डालना चाहते हैं इसमें, आप इसको टॉप पे डाल दें, फोन नंबर, ईमेल, जो कुछ भी आप लिखना चाह रहे हो. फिर थोड़ी सी स्पेस और फिर डेट. व्हेन यू आर राइटिंग एक्चुअली द लेटर, वो डेट यहाँ लिखनी है, अपने डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखनी. राइट, देन गिव सम स्पेस एंड देन राइट द डिटेल्स ऑफ द कंपनी यू आर राइटिंग टू दिस कंप्लेंट लेटर. So, see, and gentlemen, if you don't know whom you are writing to, if you don't know the designation of the person or name of the person you are writing to, then simply write gentlemen. आप देखो यहाँ कोई designation नहीं लिखा हुआ, कुछ नहीं. अगर आप designation लिखना चाह रहे हैं यहाँ, जैसे the manager, best computers and peripherals, तो यहाँ आप ऐड कर सकते हैं. लेकिन अगर एक्चुअली अगर आपको नहीं पता तो आप ना लिखें. अब जो कवर लेटर के लिए हमारा रूल था कि स्ट्रेट अवे इन द वेरी फर्स्ट फ्यू सेंटेंसेस यू हैव टू टेल व्हाई आर यू राइटिंग दिस लेटर. जैसे कवर लेटर में हमने स्ट्रेट अवे फर्स्ट फ्यू लाइंस में बताना है कि कौन सी जॉब पोजीशन है जिसके लिए आप राइट कर रहे हैं ये लेटर. सिमिलरली फॉर द कंप्लेंट लेटर, इन द वेरी फर्स्ट फ्यू कपल ऑफ सेंटेंसेस यू हैव टू टेल दैट व्हाट इज द रीजन ऑफ राइटिंग दिस लेटर. दिस लेटर इज इन रेफरेंस टू एंड दिस इज द मॉडल ऑफ द प्रिंटर. तो प्रिंटर किसी ने परचेज किया है और वो रॉन्ग मॉडल जो है वो उनको मिला है.
उसके लिए ही कंप्लेंट कर रहे हैं कि ये जो गलत मॉडल आपने मुझे भेज दिया है प्रिंटर का, इसको एक्सचेंज करें, मुझे सही वाला दे दें। तो अब देखते हैं कि कैसे कर रहा है। That I purchased online from your company on this date. When the order arrived, the box contained an this printer. You see, the model is different. उनको NX4515 चाहिए था और उन्होंने भेज दिया है 415. अब इशू क्या है कि दोनों प्रिंटर्स में डिफरेंस क्या है, आपको क्या मसला हुआ है कि आपने ये कंप्लेंट करें कि इसको रिप्लेस करें, वो आपने बताना है। व्हाइल बोथ प्रिंटर्स आर ऑल इन वन प्रिंटर्स, द NX515 हैज वायरलेस नेटवर्किंग कैपेबिलिटी व्हाइल NX415 डज नॉट। देयर इज आल्सो अ प्राइस डिफरेंस ऑफ$45। See, एक तो दोनों की फंक्शनैलिटी में डिफरेंस है और दूसरा प्राइस पे भी डिफरेंस है। आई एम इनक्लोजिंग अ कॉपी ऑफ माय ओरिजिनल ऑनलाइन ऑर्डर फॉर योर रेफरेंस। आई वुड लाइक टू रिटर्न द एप्सन 9NX415 एंड एक्सचेंज इट फॉर द एप्सन दिस दैट आई ओरिजिनली ऑर्डर्ड। यू आर टेलिंग कि आप चाहते क्या हैं कि वो करें। फर्स्ट सेंटेंसेस में आपने उनको बता दिया कि रीजन क्या है ये लेटर लिखने की, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो पैराग्राफ है वो उस बारे में है कि दोनों में जो फॉल्ट आप फील कर रहे हैं वो आपको किस तरह ट्रबल कर रहा है, क्या प्रॉब्लम है आपको उसमें, ठीक हो गया। फिर आपने बताया कि मैं ओरिजिनल ऑर्डर का भी आपको कॉपी भेज रही हूँ। Then next जो sentence है या paragraph है I should say, उसमें आपने उनको बताना है कि आप क्या कह रहे हैं कि वो क्या करें, क्या action लें। I would like to return the absent and exchange it for this that I originally ordered. I would like for best computer and peripherals to either send me a prepaid return authorization शिपिंग लेबल और रीइंबर्स मी फॉर द रिटर्न शिपिंग कॉस्ट। आप उनको चाह रहे हैं कि या तो मुझे जो है वो भेज दें, वो एक्सचेंज करें, और जो शिपिंग की जो कॉस्ट है वो भी मुझे दी जाए। अर्ली टुडे आई चेक्ड योर वेबसाइट व्हिच सेज दैट दिस इज आउट ऑफ स्टॉक, कि जो आप लेना चाह रहे हैं वो आउट ऑफ स्टॉक है। The website did not say this last week when I placed my order. If you are unable to ship and अगर आप मेरा exact order ship नहीं कर सकते, then I will keep the NX415, but I would like to credit my credit card for the price difference of $45. कि अगर आप नहीं मुझे ship कर सकते exact order, तो आप जो price difference है वो मुझे दे दें। ठीक है, देन सिंसियरली योर्स, योर नेम एंड योर सिग्नेचर्स। दिस इज हाउ यू राइट अ कंप्लेंट लेटर, आपके सामने है, इसको अच्छी तरह से देख लें। आई एम सेंडिंग यू इन द चैट बॉक्स समथिंग टू राइट अ कंप्लेंट लेटर एंड यू आर गोइंग टू राइट अ कंप्लेंट लेटर राइट अवे। मैम आपसे एक रिक्वेस्ट है। यस, व्हाट इज दैट? मैम अगर आप लेटर लिखने के लिए दे रही हैं तो मैम थोड़ी सी देर थोड़ी सी इंक्रीज कर दें, क्योंकि लाइट नहीं आ रही और रात से नहीं मेरे यहाँ पर लाइट आ रही, तो मेरा मोबाइल भी डर्ट हो जाएगा थोड़ी देर तक। ठीक है, आप मैं एक टैब क्रिएट करूंगी LMS पे, वहां आप अपने लेटर्स जो हैं वो अपलोड करने हैं, कंप्लेंट लेटर्स, तो आप इसको कल तक कर सकते हैं, ठीक है? ओके मैम, थैंक यू सो मच।
मैं चेक करूंगी कि आपकी कितनी क्लासेस अभी हैं. आई थिंक इट शुड बी द लास्ट वीक. आपको कोई इंटीमेशन आई एग्जामिनेशन की तरफ से कि आपका एग्जाम कब है? नो मैम, इसकी को हार्ड की नहीं आई, बाकी सब्जेक्ट्स की तो आ गई है. कब से हैं एग्जाम्स? लेकिन मैम इंग्लिश के पेपर के अभी कोई डेट शीट उसमें मेंशन नहीं हुई. 22 से है स्टार्ट में. 22 से हैं. अच्छा, तो ऐसा होता है कि जब पेपर स्टार्ट होते हैं तो पहला पेपर जो होता है वो इंग्लिश का होता है. और मैम 22 को तो हमारा पार्क स्टडी का है. ओके, तो समझ लें कि उससे पहले आपका इंग्लिश का एग्जाम है. ठीक है, उससे पहले तो लॉकडाउन है बच्चे. मेरे हिसाब से आपका जो ये क्लासेस हैं वो इस वीक, ये जो लास्ट क्लास कल की जो हमारी मिस हुई है और ये क्लास, ये लास्ट क्लासेस थी आपकी. तो आई विल चेक अगेन कि क्योंकि आज कोहोर्ट ऑफिस बंद है तो मैं उनसे चेक नहीं कर सकती. आई विल चेक फ्रॉम कोहोर्ट ऑफिस एंड आई लेट यू नो कि अगर आपकी नेक्स्ट वीक क्लासेस होनी है तो मैं आपको बता दूंगी, वरना नहीं. जो कल की जो क्लास मिस हुई है उसका मेकअप आप मुझे बताएं आप कब ले सकते हैं. उसका मेकअप मैं, अगर आपकी नेक्स्ट वीक क्लासेज नहीं होती तो मैं फ्राइडे को आपका किसी टाइम पे आफ्टर जुमा प्रेयर में आपका मेकअप क्लास ले सकती हूँ. मैम बाकी कोर्सेज की क्लासेज एंड हो गई हैं. ऑल राइट, इस वीकेंड हो गई है उनकी, ऐसा ही है? यस मैम. तो फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि आपकी जो एक क्लास मिस हुई है हम उसका मेकअप रख लेते हैं. मैं आप लोगों से थोड़ी सी प्रैक्टिस करा लूंगी, कोई वर्कशीट्स आपको दे दूंगी ऑन द पैटर्न ऑफ योर फाइनल एग्जाम्स, ताकि आपको एक प्रैक्टिस भी हो जाए, आपकी रिवीजन भी हो जाए. व्हाट डू यू से? यस मैम. यस मैम. आप फ्राइडे को, ये मॉर्निंग क्लासेस जो है ना मेले भी पड़ी वो सर दर्द है, तो फ्राइडे को हम इवनिंग का कोई टाइम सेट कर सकते हैं ताकि मैं आप लोगों को सिलेबस भी शेयर कर दूं, आपको समझा भी दूं, क्योंकि फाइनल एग्जाम्स जो हैं वो आपके 50% हैं. 50% बहुत ज़्यादा मार्क्स होते हैं, और हो सकता है कि मैं आपको 40 मार्क्स का पेपर बनाऊँ और उसको 50% कर दूँ, तो वो बहुत ज़्यादा मार्क्स होते हैं. यू मस्ट पास दैट एग्जाम, उस पेपर में आपने जरूर पास होना है इस कोर्स को पास करने के लिए, क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं उनकी असेसमेंट्स भी मिसिंग हैं. अब मैं उनका रीटेक, मैंने पहले ही स्ट्रेट अवे आप लोगों को बता दिया था कि क्विजेस का रीटेक इम्पॉसिबल है, और असाइनमेंट्स का भी मैंने आप लोगों को बहुत टाइम दिया, अब कोई टाइम नहीं है कि मैं उनका रीटेक भी ले लूँ. प्लीज अंडरस्टैंड द पॉलिसीज. अब कुछ चीजें होती हैं कि वो बियॉन्ड पॉलिसीज मैं नहीं कर सकती. ठीक है, जो कुछ मेरे हाथ में होता है वो मैं कर देती हूँ, जितना मैं फैसिलिटेट स्टूडेंट्स को कर सकती हूँ मैंने ऑलरेडी किया है, तो डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग बियॉन्ड दैट. अब आपको थोड़ी सीरियसनेस शो करनी है, आप कितने सीरियस हैं कोर्स को पास करने के लिए. मैम प्रोजेक्ट का टाइम आज तक है ना अभी? जी मैम, प्रोजेक्ट का आई हैव नो आईडिया, आप देख लें. यस मैम, रात 12 बजे कनेक्टिन पे मेंशनड है, उस पे उसका जो कट ऑफ टाइम है आई डोंट रिमेम्बर, तो आप वहां देख लें. अगर आप प्रोजेक्ट कनेक्टिन पे सबमिट नहीं करते तो आई विल नॉट एक्सेप्ट. स्ट्रेट अवे आई एम रिफ्यूजिंग दैट. प्लीज डू नॉट ईमेल मी that accept my project, क्योंकि मैंने आपको पहले काफ़ी टाइम दिया है, बहुत फैसिलिटेट किया है. अब मैं आपके पाँव पकड़ के आपको जो है ना पास नहीं कर सकती. ठीक है, इसलिए प्लीज़ पुट सम एफर्ट, शो सम कमिटमेंट, आप लोग भी कुछ करना चाह रहे हैं. मैम आपसे एक हम्बली रिक्वेस्ट थी और उसके बारे में पेटिस के बारे में आपने फैसल किस बारे में, मुझे आपकी आवाज सही से नहीं आ रही. मैम वेटेज के बारे में अब आ रही है मैम आवाज आप? हाँ जी बताएं. वेटेज का मैंने फैसल आपको पहले ही बताया था कि वेटेज जो है हमें
एग्जामिनेशन की तरफ से आई है कि हम 50% का पेपर लें आपसे, जो असेसमेंट की वेटेज है वो मैं खुद से आगे पीछे कर सकती हूँ उसको, और मैंने की भी है क्योंकि मैंने पहले क्विजेज और असाइनमेंट्स की जो वेटेज है वो 15-15 रखी हुई थी और प्रोजेक्ट नहीं था उसमें. बट सीइंग द सिचुएशन ऑफ दिस क्लास, इस क्लास में जितने आप लोग सुस्त लोग हैं, आप लोगों ने असेसमेंट्स और वो सॉरी असाइनमेंट्स और क्विजेज में भी वो पूरी पूरी नहीं दी स्टूडेंट्स ने और उसमें स्कोर भी नहीं किया. तो आई डिसाइडेड कि मैं आपको एक प्रोजेक्ट दे दूँ ताकि आपका कुछ स्कोर बन जाए जो कि एब्सोल्यूट 10 मार्क्स की है. तो आई ट्राइड टू सेव यू पीपल, और जो 50 का पेपर है वो मैं उसको कम नहीं कर सकती. आई एम सो सॉरी, इट इज़ बियॉन्ड माई कैपेसिटी और यू कैन से बियॉन्ड माई अथॉरिटी. वेटेज ज्यादा है. आपको मैं ये बताऊं कि जब पहले ऑनलाइन एग्जाम हो रहे थे ना, अभी तो मिक्स्ड है ना, ऑनलाइन एग्जाम्स भी हैं, असेसमेंट्स तो आपके ऑनलाइन ही चल रही हैं, और तो और आपका जो फाइनल है वो सिर्फ ऑन कैंपस होगा. तो पहले 60-40 थी कि 60% का फाइनल पेपर था और 40 के असेसमेंट थी, अब तो 50-50 फिर भी हो गया. मैम 40 का फाइनल होता था, 60 की असेसमेंट होती थी. 60 का फाइनल होता था और 40 के असेसमेंट्स होती थी. आप कह रही हैं तो ऐसे ही होता होगा, लेकिन मैम हमने जो दी है उसके मुताबिक 60 का फाइनल उस बहुत देर थी असेसमेंट और 40 का फाइनल होता. फैसल हो सकता है कि जो दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं उनकी अपनी पॉलिसीज होती हैं, हर डिपार्टमेंट की इंडिविजुअल पॉलिसीज होती हैं, लेकिन जो इंग्लिश डिपार्टमेंट है वो अपनी पॉलिसीज डिजाइन करते हैं, डेवलप करते हैं, और हम उसके अकॉर्डिंग हमें वी आर बाउंड टू फॉलो दोस पॉलिसीज. ठीक है, और अभी जो रीसेंट पॉलिसी है वो यही है कि वी हैव वी मस्ट टेक 50% फाइनल एग्जाम. आई होप आई मेड माईसेल्फ वेरी क्लियर हियर. यस मानो मैम, मैंने आपसे पूछना था हमारा थर्ड क्विज होगा, और सेकेंडली मैंने पूछना था कि फाइनल का पैटर्न क्या होगा, एज इट इज जैसे मिड का हुआ था. जी जी वैसे ही पैटर्न बिल्कुल. जी जी ऐसे ही है. मैं डिटेल में आपको जो लास्ट क्लास अभी हमारी होनी है ना, जो मेकअप क्लास जिसको मैं कह रही हूँ, एक तो उसमें आपको मैं अपना आपको आपका सिलेबस पैटर्न बता दूंगी, पेपर पैटर्न बता दूंगी, और क्या, और जो लास्ट क्विज है क्विज 3 वो भी उसी क्लास में हम कंडक्ट करेंगे. ठीक है. ओके, तो क्विज 3 में मैम क्या होगा? क्विज 3 का जो सिलेबस है वो अभी मैंने उसके बारे में सोचा नहीं है. मैं आप लोगों को LMS पे शेयर कर दूंगी और फिर आपको ईमेल कर दूंगी कि मैंने LMS पे अपलोड कर दिया, आप लोग देख लें. ठीक है, जब LMS पे मैं कुछ अपलोड करती हूँ आप लोगों को मैसेज आता है कि अपलोड हो गया कुछ? मैम नो मैम नहीं आता, बट मैं चेक करती रहती हूँ. अच्छा, ऐसा है कि LMS रेगुलर अपना जो है आप लोगों को डेली बल्कि बेसिस पे चेक करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. इफ यू मिस एनीथिंग देन इट इज योर फॉल्ट दैट यू डिड नॉट चेक. एनी हाउ इफ आई अपलोड एनीथिंग ऑन LMS दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू, जैसे कि क्विज का सिलेबस है, तो आई विल नोटिफाई वीआ ईमेल एज वेल. मैम और जो आप प्रैक्टिस के लिए देंगी ना, उसके लिए हमारे लिए उससे इजी हो जाएगा हमारे लिए. आई होप सो. जी मैम, अपनी तरफ से तो फुल एफर्ट कर रहे हैं. जो एफर्ट कर रहे हैं दोपहर मैं उनको भी देख रही हूँ, और जो बहुत कैजुअली पढ़ रहे हैं इस कोर्स को ले रहे हैं वो भी मेरी नजर में है. तो ये ना समझे कि मुझे नहीं पता चल रहा, तो बाद में जब आप लोगों के ग्रेड्स अच्छे नहीं आते देन यू कंप्लेन कि टीचर ने हमारा ग्रेड खराब कर दिया है.
एक्चुअली यू अर्न योर ग्रेड्स बाय योरसेल्फ्स, आप खुद हैं जो अपने ग्रेड्स को अच्छा या बुरा करते हैं। जी मैम ऐसे ही। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो जिनकी इंग्लिश स्किल्स बहुत अच्छी होती हैं, अच्छा लिख भी लेते हैं, अच्छा बोल भी लेते हैं, और वो बहुत ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं कि हमारे तो ए ही आना है, और उसी ओवर कॉन्फिडेंस में वो ना तो अच्छे से असेसमेंट्स करते हैं, सही से मिस कर देते हैं, क्लासेस नहीं लेते। अब टीचर्स तो सब देख रहे हैं, उनको तो पता है कौन से स्टूडेंट्स कैजुअल हैं, कौन से सीरियस हैं, एटलीस्ट कोई कुछ एफर्ट कर रहे हैं, कुछ ट्राई कर रहे हैं सीखने की, तो उसके अकॉर्डिंग हमने उस स्टूडेंट का जो बिहेवियर है वो बहुत काउंट करता है टीचर्स के लिए। ठीक है, तो यू शुड बी सीरियस अबाउट योर क्लासेस, यू शुड बी सीरियस अबाउट योर असेसमेंट्स, एंड जो आपका जो ए ग्रेड है ना, जो अच्छा ग्रेड है आई वुड से या हाईएस्ट ग्रेड है, वो ये आपकी ट्रांसक्रिप्ट पे ये शो करता है कि आप लोगों का ओवरऑल एटीट्यूड कैसा है, आप कितने रिस्पॉन्सिबल हैं किसी भी एक आपका अपने एकेडेमिक्स के लिए, या अपनी ओवरऑल आपकी अप्रोच क्या है। वो जो अच्छा ग्रेड है वो ओवरऑल अप्रोच के लिए आपको दिया जाता है। अगर आप हर चीज में अच्छे हैं, रिस्पॉन्सिबल भी हैं और स्किल्स भी अच्छी हैं, तो फिर ही आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। Anyways, I'm sending you a topic to write a complaint letter. आप इसको format करें, इसका structure को follow करें। मैंने पहले भी कहा था cover letter के लिए भी कि strictly follow the structure that I share with you. जो आपको बताया जाता है आप strictly उसको follow करें। खुद से इधर उधर से internet से मत उठाइए, क्योंकि मैं आपको जो share कर रही हूँ ये authentic है और latest है, आप प्लीज इसको फॉलो करें। ओके मैम, जो हमने फाइल सबमिट करवाई है फाइनल प्रोजेक्ट अन्य टीम पे, वो आपका भी इनका प्लेजरिज्म बताएंगी? प्लेजरिज्म मैंने आपको नहीं बताना होता, प्लेजरिज्म रिपोर्ट तो आप उधर से खुद देख सकते हैं। मैम शो नहीं हुआ वहाँ पे, मैंने सबमिट करवाया तो वहाँ पे कोई प्लेजरिज्म वगैरह शो नहीं हुआ कि कहाँ पे। इट्स मीन आपका फिर 0% होगा सबमिशन के बिल्कुल साथ होता। मैम मेरे भी 0% था। अच्छा, अब 0% के बारे में भी सुन लें। 0% जो है वो कोई इतना हेल्दी प्लेजरिज्म नहीं है। अगर 0% शो हो रहा होता है ना टीचर्स को, तो इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग विद द रिपोर्ट। ठीक है, थोड़ा बहुत प्लेजरिज्म इज अ वेरी हेल्दी साइन। अगर आप अभी तो ये लोअर लेवल है, आप हायर लेवल पे अगर जीरो प्लेजरिज्म के साथ कोई रिपोर्ट सबमिट करेंगे या कुछ भी डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, दे विल रिटर्न इट बैक टू यू कि भाई इसमें 0% कैसे हो गया। ठीक है, 0% का मतलब है यू हैव डन समथिंग रॉन्ग विद द रिपोर्ट। बट मैम आई हैव अ क्वेश्चन। 330 वर्ड्स का जो था मैम, मैंने जब चेक किया था ना तो मेरा स्टार्टिंग में आ रहा था 17%। फिर मैंने दोबारा उसको जो मुझे लग रहा था, जहाँ जहाँ मुझे लग रहा था कि मिस्टेक्स हो सकती हैं, तो जब मैंने उसको चेंज किया तो 10%, एंड जब मैंने सबमिट करवाने लगी थी तब मैंने दोबारा चेक किया तो 5%, और जब मैंने सबमिट करा लिया तो वहाँ पर 0% आ रहा था। अब मेरी समझ फैल रही है कि मेरे साथ ये क्या हुआ। तो चले अब मैं देख लूंगी कि वो 0% क्यों है। ठीक है, ओके। मैम नंबर अच्छे दे देगा जी, आपको पहले बुरे नंबर दिए हैं, अभी तक तो मेरा ख्याल है अच्छे नंबर ही आप लोगों को दिए हैं सारी असेसमेंट्स में। अगर
ऐसी दे दे मैम जी जी फ्री का फ्री की चीज तो सबको अच्छी लगती है बहुत अच्छी लगती है मैम मेड में भी तीन तीन नंबर पढ़ा देना बड़ी बात अगर आप लोगों को मिनहाज बेटा अगर आप सबको एक ही ग्रेड देना है अच्छे ग्रेड ही देने हैं तो फिर पूरा सेमेस्टर पढ़ाने की क्या जरूरत है टीचर्स तो हम लोग आपको आप लोगों को शुरू में ही ग्रेड से फारिग कर देंगे क्यों आइडिया तो वैसे अच्छा है आइडिया अच्छा है लेकिन वर्कएबल नहीं है प्रैक्टिकल नहीं मैम काफी कुछ सीखने को मिला है ये बात तो हमने सीखा ही है चाहे वो अभी तो समर था मतलब ऐसे रेगुलर क्लासेस नहीं थी तो असल बेटा आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही आई एम सो सॉरी अगर आप टाइप कर सकें तो टाइप कर दें ओके मैम अब आ रही है मैम थोड़ी सी बेहतर है जी बताएं मैंने कहा मैम ये है कि हमने काफी कुछ सीखा है मैम हालांकि ये समर था वैसे रेगुलर क्लासेस नहीं थी लेकिन फिर भी काफी कुछ सीखने को मिला I'm glad that you have learned something क्योंकि टीचर्स की सबसे बड़ी किसी भी टीचर की सबसे बड़ी अचीवमेंट जो है वो यही है कि वो कुछ ना कुछ सिखा दे अपने स्टूडेंट्स को ज्यादा नहीं तो थोड़ा मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को एक बात कहती हूँ कि आप ये माइंड लेके क्लास में ना आए कि हम जाते ही हमें सब कुछ आ जाएगा एक ही क्लास हमारी लाइफ चेंज कर देगी यू नो समथिंग लाइक दैट अगर आप कोई एक चीज भी एक दिन में सीख लेते हैं वो किसी भी हवाले से हो सकती है आपके आपकी अप्रोच टू लाइफ हो सकती है आपकी अप्रोच टू क्लासेस हो सकती है या ग्रामर या कोई वोकैबुलरी की कोई चीज है अगर आपने कोई एक चीज भी सीख ली तो समझ लें कि आपकी जो है वो क्लास वो सक्सेसफुल रही है There you go. I have sent you in the chat box. You can say a prompt to write a complaint letter. You have purchased a cell phone from iPhone Gulberg branch. This is the name of the company and address is also given. Its camera is not working properly. This is the problem in your camera. In your phone. Write a complaint letter to the manager. So the designation of the person is given as well. अब आप उसको चेंज कराना चाहते हैं कैमरा ठीक कराना चाहते हैं पैसे वापस चाहते हैं इट इज अप टू यू आपने ये मेंशन करना है कि व्हाट एक्चुअली यू वांट देम टू डू विद योर कंप्लेंट ठीक है मैं वो आपके साथ दोबारा शेयर कर देती हूँ वो जो हम लेटर देख रहे थे पहले ताकि आपके लिए ईजी हो जाए इसको आप लिखें और मुझे LMS पे आपने सेंड करना है ये लेटर मैं पहले LMS पे आपकी टैग क्रिएट कर दूं फिर मैं मैम वन क्वेश्चन लास्ट पे हमें अपना नंबर देना लास्ट में आपने अपना लेटर के एंड पे यस मैम कांटेक्ट नंबर भी लिखना आप वो बिगिनिंग में दे सकते हैं ऊपर जहां स्टार्टिंग में आपने अपनी डिटेल देनी है वहां आप अपना नंबर मेंशन कर सकते हैं ओके मैम और आई सजेस्ट कि जब आप एकेडमिकली अपनी चीजें सबमिट कर रहे होते हैं जैसे लेटर राइटिंग में मैं आपको कहती हूं कि अपना पर्सनल आपने देना है डिटेल्स तो प्लीज अपने सेल फोन नंबर्स अपने होम एड्रेसेस मत लिखा करें उसमें आप उसमें कोई भी 1, 2, 3 करके मतलब इस तरह से कुछ आप लिख दिया करें फॉर प्राइवेसी इश्यूज यू नो फॉर योर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी रीजंस आप उसको मेंशन ना किया करें ओके मैम श्योर मैम मैम एक दफा लेटर के बारे में समझा दूं
मैं अभी आपको बताती हूँ मिनहाज, मैं जरा आपका ये टैग क्रिएट कर दूँ जहाँ आपने सेंड करना है मुझे, फिर मैं आप लोगों से बात करती हूँ। जी आप ये देखें, मैंने LMS पे आपका टैग क्रिएट कर दिया है फॉर असाइनमेंट सॉरी फॉर कंप्लेंट लेटर सबमिशंस। अभी आप लिखेंगे और वहां सबमिट करेंगे। आई विल चेक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू मस्ट सबमिट। अगर आप लोगों ने एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेने हैं, क्योंकि मैं लेटर राइटिंग देनी है, इनमें से ही कोई लेटर दे सकती हूँ या कोई और टाइप का भी दे सकती हूँ, लेकिन स्ट्रक्चर और फॉर्मेट यही होगा, ठीक है? तो प्लीज डू सम प्रैक्टिस। अच्छा, आपने बिगनिंग में अपना नेम लिखना है, अपना एड्रेस, अपना फोन नंबर या ईमेल एड्रेस, जो भी आप लिखना चाहते हो। फिर लीव स्पेस ऑफ वन लाइन एंड देन राइट द डेट, देन लीव द लाइन स्पेस ऑफ वन लाइन। मैम अभी जैसे उसी दिन की लिखने या कोई भी लिख सकते हैं क्या? डेट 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 वैसे एक्चुअली अगर आप लिख रहे होगे तो आप एक्चुअल डेट ही लिखोगे, और मेरा नहीं ख्याल कि अभी लिखने में तो हर जाए आज, अगर आप आज की डेट लिखते हैं तो मैम वैसे पेपर फॉर एग्जांपल पेपर आज है तो आज की डेट लिखनी है उस पे। जी जी मतलब पेपर वाली डेट लिखनी है, एग्जाम डेट जो भी होगी, ठीक है ना? ओके मैम। फिर आपने यहाँ कंपनी का नेम लिखना है, जैसे अभी हमने एप्पल कंपनी के बारे में लिखना है तो आप पहले उसका डेजिग्नेशन लिखेंगे पर्सन का। मैंने मेंशन किया है कि मैनेजर के नाम लिखना है तो द मैनेजर, आईफोन कंपनी गुलबर्ग लाहौर, आपने उसका एड्रेस लिखना है यहाँ नीचे क्योंकि एड्रेस मेंशनड है उसमें। और अगर कुछ चीजें मिसिंग भी हो, जैसे एड्रेस कंप्लीट नहीं है जो आपको प्रॉम्प्ट दिया गया है, तो आप इमेजिनरी भी लिख सकते हैं, आप खुद से भी आप उसको लिख सकते हैं। अब यहाँ तो जेंटलमैन लिखा हुआ है लेकिन क्योंकि जो मैंने आपको प्रॉम्प्ट दिया है वो मैनेजर के नाम है, तो यहाँ आप जेंटलमैन नहीं लिखेंगे, आप द मैनेजर लिखेंगे या आप डियर मैनेजर लिखेंगे या फिर नेम लिख दें मैनेजर का, अगर आप नेम सपोज करना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं। अब जो आपने स्टार्ट करना है लेटर, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि आपने राइट टू वे फर्स्ट लाइन में ये लिख देना है कि आप क्यों लिख रहे हैं लेटर। दिस लेटर इज रेफरेंस टू सेल फोन या एन आईफोन, उसका मॉडल लिखें, दैट आई परचेज्ड ऑनलाइन फ्रॉम योर कंपनी, ऑन द डेट पर भी इमेजिनरी डेट लिख सकते हैं। और फिर आपने ये लिखना है कि अब उसमें मसला क्या है, व्हेन आई रिसीव दैट पार्सल आई फाउंड आउट दैट कैमरा वाज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, आपने उसका फॉल्ट लिखना है, ठीक है? अब जैसे आईफोन है या फोन है उसका कैमरा नहीं चल रहा, तो आप कंपैरिजन तो नहीं करेंगे ना कि उसका, क्योंकि ये लेटर जो है ये तो कंपैरिजन है कि रॉन्ग मॉडल उसको आ गया है, तो इसलिए आप इसको ओमिट करेंगे।
फिर आप ये लाइन लिखेंगे कि इसका ओरिजिनल रिसीट क्या है, उसकी सॉरी ऑर्डर की डिटेल्स लिखेंगे, और हाँ अब यहाँ जो है जैसे यहाँ पे मेंशन है कि आप क्या चाह रहे हैं कि वो क्या करें, उसकी डिटेल आपने लिखनी है कि इधर यू वांट रिफंड और डू यू वांट टू रिपेयर योर फोन, व्हाट एवर यू वांट टू डू आपने वहाँ लिखना है, उसको मेंशन करना है क्लियरली विदाउट थ्रेटनिंग, विदाउट यूजिंग एनी नेगेटिव और फाउल लैंग्वेज, और बस फिर आप अपना नेम और साइन करेंगे, दैट्स इट. जी एनी क्वेश्चन? चलिए फिर राइट योर कवर लेटर्स. माहीन आप ये फोन नंबर के बारे में बात कर रही थी, फोन नंबर और ईमेल आईडी के इसके एंड पे लिखी हुई, आप एंड पे भी लिख सकते हैं, आप स्टार्ट में भी लिख सकते हैं, इट इज अप टू यू, बोथ स्ट्रक्चर्स आर करेक्ट. मैम मैं बाद में आपको सबमिट करा दूं. जी आप बाद में सबमिट कर सकते हैं. ओके मैम. आप लोग मुझे मेकअप क्लास का बताइए कि किस वक्त आप लोग मेकअप क्लास के लिए अवेलेबल हो सकते हैं, नेक्स्ट वीक में कोई भी दिन बता दें. मैम ट्यूसडे 11 बजे रख ले जैसे पहले की थी. यस मैम ग्यारह बजे नहीं, ट्यूसडे 11 बजे मैं बिजी हूँ, 12 बजे मैम कोई भी मैम 2 बजे का कर ले, 2 बजे कर ले, एक घंटे लेनी है मैम आपने. 2 बजे नहीं, 2 बजे क्योंकि यूनिवर्सिटी टाइम मेरा ऑफ हो जाता है. मैं आई थिंक 12 बजे कर ले, 12 o'clock. 12 बजे ठीक है. ठीक है. एंड रिमेम्बर दैट क्लास इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. आपने उसमें क्विज 3 भी करना है, उसमें मैं सिलेबस भी शेयर करूंगी, आप लोगों के पेपर पैटर्न बताऊंगी, तो प्लीज डोंट मिस दैट क्लास. It will be at 12 on Tuesday, okay? Or maybe last class ho gayi hamari. That will be your last class, hopefully. Okay.
आपकी जो ड्यू डेट है उसकी टर्निटिन पर सबमिशन की प्रोजेक्ट की वो आज की है, आज 12 बजे तक, रात के 12 बजे तक है आई गेस, लेट सी। यस, तो आप लोग ने अगर सबमिट नहीं किया तो प्लीज सबमिट योर असाइनमेंट्स, योर प्रोजेक्ट, क्योंकि उसके बाद मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगी आपके प्रोजेक्ट। आप लोग मैम अगर आर यू राइटिंग योर कंप्लेंट लेटर? जी मैम। बताएं मैं क्या लिख रही हैं सबा, शेयर योर कंप्लेंट लेटर जितना भी लिखा है। मैम मैं मोबाइल पे लिख रही हूँ तो शेयर नहीं हो गया। शेयर का मतलब आप बताएं कि आपने क्या लिखा है। नॉट आस्किंग यू टू शेयर द स्क्रीन। मैम स्टार्ट किया है मैंने। ठीक है, और किसने थोड़ा बहुत लिखी है? ये पूछना था कि जो रह गए थे असेसमेंट उनका हो सकता है मेकअप? उनका कुछ नहीं हो सकता। मैं अभी काफी टाइम लगा के यही सर का पाया कि आई कैन नॉट रीटेक। अगर आप लोगों ने मिस किया है तो आप लोगों को पनिशमेंट मिलनी चाहिए टीचर को, नहीं जी। थैंक यू मैम। पंक्चुएशन की थोड़ी प्रैक्टिस करवा दें प्लीज नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, पंक्चुएशन की हम प्रैक्टिस कर लेंगे। ओके थैंक यू। एक्सक्यूज मी मैम। जी मैम, ये प्रोजेक्ट के मार्क्स ये मिड के कंसीडर हो सकते हैं? अगर मिड को 10 नंबर करवा दे इसको 20 नंबर करवा दे। मैंने आप लोगों को बता दिया है क्लियरली कि मैं असेसमेंट की वेटेज को चेंज नहीं कर सकती। प्रोजेक्ट भी नहीं हो सकती? प्रोजेक्ट को क्या कह रहे हो मैम? ये प्रोजेक्ट का वेटेज 20% कर दे और मिड 10% करवा दे। नहीं, इट्स नॉट पॉसिबल। एक्चुअली तो जो मिड का वेटेज होता है, जो हमें गाइडलाइंस आती हैं, वो 25% होता है। मैंने तो उसको पहले 20 कर दिया है। किसने थोड़ा बहुत लिख लिया है लेटर ताकि मुझे आइडिया हो कि आप लोग सही लिख रहे हैं? हमजा याकूब, मोहम्मद हमजा याकूब, हमजा आप भी बहुत कम आते हो क्लास में। नो मैम, मैं रेगुलर हूँ। आप रेगुलर आते हैं, मुझे तो आप नजर नहीं आते जब आप रेगुलर हैं। पिछले कुछ क्लासेस से आपको मैं देखती हूँ, वरना उससे पहले तो आप नहीं। मैम पिछली क्लास में मैं लेट था, वो क्या है, वैसे मैं रेगुलर हूँ। असेसमेंट सारी दी है आपने? जी सब मेरा है। चलें ठीक है जी। बोला भी करें क्लास में, अपनी प्रेजेंस को फील कराया करें कि अगर आप अटेंड कर रहे हैं क्लास तो आप पार्टिसिपेट भी किया करें। ठीक है मैम। अगर आप लोगों को कोई इशू नहीं है और आप लोग लिख रहे हैं और सबमिट कर देंगे, अगर आपको लगता है कि आप लोगों में कोई क्वेश्चन नहीं है मेरे लिए, तो देन वी एंड दिस मीटिंग और आप लोग अपने जो लेटर्स हैं कंप्लेंट लेटर्स वो LMS पे अपलोड कर दीजिएगा। ठीक है मैम। डेडलाइन क्या है इसकी? डेडलाइन 1 वीक का टाइम है आपके पास, लेकिन आई वुड रियली अप्रिशिएट इफ यू कैन सबमिट विद इन अ डे, आई मीन टुमारो। ओके इंशाल्लाह मैम। ठीक है, अल्लाह हाफिज। आई एंड दिस मीटिंग नाउ। मैम अटेंडेंस के बारे में? अटेंडेंस इज डन, इट्स डन। ठीक है मैम। मुझे किसी ने कहा था कि आपको लीव की ईमेल की गई है, शगुफ्ता ने कहा था मुझे, तो उसकी अटेंडेंस लग जाएगी? मैंने कर दिया था। जी जी मैंने उनकी देख ली थी ईमेल। ठीक है थैंक यू। थैंक यू मैम। अटेंडेंस कब हुई है?
बेटा मैंने स्क्रीनशॉट्स ले लिए हैं, मैं आपके अटेंडेंस मार्क कर दूंगी। ओके मैम। ओके।